खैर खून खांसी खुशी बैर प्रीति मदपान रहीमन दाबे ना दबे जानत सकल जहान। रहीमदास जी कहते हैं कि सारा संसार इस बात को जानता है कि खैरियत, खून, खांसी, खुशी, दुश्मनी, प्रेम और शराब का नशा छुपाने से छुपता नहीं है। इसे पूरा संसार जान ही जाता है। इसे छुपाने से कोई फायदा नहीं होता।